अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं। ये देखें लाहौर में आज कितनी तेज़ बारिश हो रही है। ये देखें पानी जो है वो सारा गार्डन में भर गया। ये देखें, चेक करें गार्डन में सारा पानी भर गया। वो देखें आप, जो लाहौर में हो रही है बारिश, अगर आपको नज़र आ रहा हो। ये नज़र आ रहा है तो आप देखें कि लाहौर में बारिश बहुत तेज़ हो रही है। पानी जो है वो खड़ा हो गया। ये देखें सारा पानी भर गया गहरे में, और बादल भी बहुत ज़्यादा गरज रहे हैं। ये भी मैं आपको लाइव अपडेट दे रहा हूँ। अभी टाइम हुआ है 3:42 और आज डेट है 9 अगस्त की, और ये लाहौर में बारिश हो रही है। खूब इंजॉय कर रहा हूँ। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ओके बाय।